दोस्तों, आवाज़ सुनना किसको पसंद नहीं है। अगर हम आपको बोलें तरह तरह के आवाज़ निकालने के लिए तो आपकी पैंट गीली हो जाएगी, लेकिन ये भाई साहब अपने पैंट गीली कर कर के इतना आवाज़ निकालते हैं कि यार बहुत ही मज़ा आता है। तो चलिए यार वीडियो को देखते हैं और मज़ा लेते हैं। Small puppy. Where's that?